अभी मेरे ये नहीं समझ में आ रहा कि आवाज़ आ कहाँ से रही। कस्टमर बता रहे हैं चलते चलते अचानक कड़कड़ कड़कड़ जैसी आवाज़ आने लगती है पीछे चैन से। अब चैन भी इसका लॉक भी सही है, चैन में भी कोई फोल्ड नहीं दिख रहा है, चैन सिर्फ लूज है, बट आवाज़ आ कहाँ से रही है वो हमको देखना है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज। आज मेरे पास हीरो की स्प्लेंडर प्लस बाइक है और इस बाइक में प्रॉब्लम ये है कि ये चलते चलते इसमें आवाज़ आने लगती है पीछे से। तो मैंने इसका चैन कवर खोला और चैन का लॉक चेक किया, चैन चेक किया, चैन में कहीं से कोई फोल्ड नहीं दिख रहा है। लॉक भी देखो बिल्कुल बढ़िया, लॉक कहीं से कटा हुआ नहीं है, चैन भी हल्की लूज है, बट इसकी आवाज़ ये नहीं कि ये तो कंटिन्यू आवाज़ आनी चाहिए। बट प्रॉब्लम ये बता रहे हैं कस्टमर कि चलते चलते अचानक आवाज़ आने लगती है। तो इसका जो व्हील है, व्हील मैं खोल के देख लेता हूँ पहले। कस्टमर ने जिस तरीके से बताया है कि इसकी जो ब्रेक है, ब्रेक अप डाउन हो रही है। मतलब कस्टमर ने खुद बताया कि जब बाइक को चलाओ तो ब्रेक अप डाउन हो रही है। तो हो सकता हो प्रॉब्लम हो इसके बैरिंग में, क्योंकि अप डाउन हो रही है ब्रेक। तो इसका मतलब यही है, ब्रेक शू ख़राब है या तो फिर वो अपनी बैरिंग ख़राब है। ब्रेक शू ख़राब होते तो आवाज़ नहीं करती। तो 100% मुझे लगता है इसकी जो बैरिंग है व्हील में जो लगी होती हैं वो ख़राब है, वो उसमें प्रॉब्लम है। तो मैंने इसका व्हील का बोल्ट सारे खोल दिया था, बट इसका व्हील है, व्हील मुझे निकालना है। तो व्हील निकाल के फटाफट से चेक कर लेते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है कहाँ पे, ये कभी कभी आवाज़ क्यों आने लगती है इसमें। तो इसका सबसे पहले हम ब्रेक शू चेक कर लेते हैं। ब्रेक शू में कोई फोल्ड मुझे नज़र नहीं आया अभी तक, देखो। और ओरिजिनल ब्रेक शू पड़े हुए हैं हीरो के, और ये इतने ज़्यादा ख़राब भी नहीं हुए, नए जैसे लग रहे हैं। तो इसमें तो प्रॉब्लम है नहीं, ब्रेक शू बिल्कुल सही है। फिर ब्रेक अप डाउन क्यों हो रही है। चलो इसका जो बैरिंग है, बैरिंग चेक कर लेते हैं। स्प्रिंग भी नहीं टूटी हुई। और भाई साहब ये देखो, ये फोल्ड था जो व्हील घुमाने पे भी नहीं मालूम पड़ रहा था। अपन मेन स्टैंड पे लगा के व्हील घुमा रहे थे तो भी आवाज़ कोई नहीं आ रही थी। और इसका जो प्ले था, प्ले भी चेक किया था मैंने पहले जब चैन कवर खोला था, इसमें भी कोई प्ले नहीं थी बैरिंग में, मतलब व्हील में कोई प्ले नहीं थी। बट खोलने पे पता चला, कस्टमर ने जब बताया कि इसका ब्रेक अप डाउन हो रहा है, जब मुझे लगा कि इसकी बैरिंग में ही प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसकी बैरिंग, हमने व्हील खोला, आप लोगों के सामने है, बैरिंग टूटी हुई है। इसकी जो बैरिंग है ये देखो, ये अलग है, ये पूरी टूटी हुई है। चलो अब निकालते हैं इसकी बैरिंग और देखते हैं इसका कॉलर निकल रहा है या फिर कॉलर नहीं निकल रहा है। फिर कोई जुगाड़ लगाना पड़ेगा, अगर कॉलर नहीं निकलेगा तो बैरिंग का, बाकी निकल जाना चाहिए। तो कोशिश करते हैं, पहले एक एक्सल लेते हैं और एक हथौड़ी लेते हैं, इन दोनों की मदद से हम जो बैरिंग है बैरिंग निकालते हैं। तो चलो ये बैरिंग निकालने की कोशिश करते हैं। निकल तो जानी चाहिए वैसे, फ़िलहाल देखते हैं। और नहीं निकला तो निकल गया। ये देखो बैरिंग पूरी की पूरी जो बैरिंग है टूट गई है। इसके वजह से आवाज़ आ रही थी पीछे की साइड से, और कस्टमर बोल रहे थे चैन से आवाज़ आ रही है। चलो ये वाली बैरिंग भी निकाल लेते हैं। चेक तो दोनों डालना तो दोनों ही पड़ेगा, देखो, क्योंकि यहाँ पे जो बैरिंग है 100% दोनों की दोनों डैमेज होंगी। इसको देखता हूँ, ये देखो इसमें भी प्ले है, ये भी हिल रही है, डग इसमें भी है। और ये तो बिल्कुल अलग है, इसके छर्रे अलग, कॉलर अलग, सारा कुछ अलग हो चुका है। अब जो है इसका प्रॉब्लम तो हमको मिल गया। ये देखो ये कॉलर है, पूरा बैरिंग इसमें फंसी होती है, व्हील वो जो छर्रे होते हैं इसमें बीच में रहते हैं, पूरे छर्रे निकल गए हैं। अब निकले कैसे, वो तो हो जाता है अचानक, मेरे पास बहुत सारी बाइक आती हैं ऐसे में, दिक्कत होती है, निकल जाता है। और इसको हम पहले क्लीन कर लेते हैं। और इसका जो यहाँ पे कोई फोल्ड तो नहीं वो देख लेते, क्योंकि इसके अंदर जो बैरिंग के बॉल वगैरह हैं वो ज़रूर अंदर ही टूट गए होंगे। तो पहले अच्छे से क्लीन कर लेते हैं, और क्लीन करने के बाद इसमें नई बैरिंग लगाते हैं। बैरिंग नंबर क्या है, बैरिंग की प्राइस क्या है, सारा कुछ आप लोगों को इसी वीडियो में मालूम पड़ जाएगा। आप लोग वीडियो फुल देखा करो। वीडियो को लाइक नहीं करते हो, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, एक प्यारा सा कमेंट्स कर दिया करो, और अपने दोस्तों में एक बार शेयर कर दिया करो। बाकी इस साइड का भी क्लीन करते हैं। इस साइड में थोड़ा सा ये देखो बैरिंग लूज है शायद से, क्योंकि इसमें जो पैकिंग है वो रखी गई है। ये तो ये देखो
मैं इसी को वापस से रख के इसकी बेयरिंग जो ठोक दूंगा। चलो अब नई बेयरिंग लेके आते हैं, नई बेयरिंग लगाते हैं, नंबर बताते हैं आप लोगों को फटाफट से और फिटिंग करते हैं बाइक को। पहली जो बेयरिंग है ये रही, दोनों बेयरिंग पड़ रही हैं, एक में मैंने ग्रीस लगा दिया है और एक बेयरिंग ये रही, जीनियस बेयरिंग है, जेन्युइन पार्ट्स है और इसकी जो प्राइस है 120। और इसका बेयरिंग नंबर ज़रूर देख लेना, 6301 है। दोनों बेयरिंग 6301 की ही लगेंगी, 2 बेयरिंग लगेंगी इसमें। ये निकली बेयरिंग। चलो इसमें ग्रीस नहीं होगी, मैं इसमें ग्रीस लगा लूँगा। एक में जो मैं ग्रीस लगा के रखा हूँ पहले से ही, इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ व्हील में। लो आराम आराम से साइड के कॉलर पे मार के व्हील की बेयरिंग बैठाना है, बीच पे नहीं मारना है। ये थोड़ा सा लूज बैठी हुई है बट कोई चक्कर नहीं, इतनी भी ज़्यादा लूज नहीं बैठी। बहुत ज़्यादा लूज बैठती है बेयरिंग तो प्रॉब्लम ज़्यादा करती है, बेयरिंग जल्दी जल्दी ख़राब होती है। दूसरी वाली जो है इसको भी मैं इसमें ग्रीस भर देता हूँ। पहले इसके जो डावल से ये निकाल के पैकिंग और इसमें ग्रीस भरते हैं और फिर इसको फिटिंग करते हैं। अभी मैंने एक साइड में बेयरिंग लगा दी है, दूसरी साइड की बेयरिंग ये रही और इसके बीच में डिस्टेंस लगता है, जो कि भूल मत जाना, इसको लगाना ज़रूर। अगर इसको नहीं लगाओगे तो व्हील जाम चलेगा। बोल्ट जैसे ही एक्सल का टाइट करोगे व्हील जाम हो जाएगा, तो ये चीज़ ध्यान में रखना, बीच का डिस्टेंस ज़रूर डाल देना। चलो इसको भी देखो, बेयरिंग के साइड पे मारना है, बीच कॉलर पे बेयरिंग पे नहीं मारना है जब तक अंदर तक ना पहुंच जाए। अभी ये बैठ गई है, चलो ये बैठ गई। थोड़ा सा मैं एक बार और इसको देख लेता हूँ बैठा के, थोड़ा सा एक बार और मारते हैं चोट, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये ऊपर लग रही है। तो मैं इसमें एक हथौड़ी और दूसरी बस हो गया। तो ये काम हमारा जो बेयरिंग का था वो हो गया कंप्लीट। अब जो इसका ड्रम है, ड्रम को पॉलिश पेपर से घसते हैं, क्लीन करते हैं और इससे घसते हैं। और जो ये अपना ब्रेक शू है, ब्रेक शू को भी पॉलिश पेपर मार देते हैं और फिर फिटिंग कर देते हैं। फिटिंग करने के बाद जो है बाइक को चला के देखते हैं, इसको कपड़े से क्लीन कर लेना। यहाँ पे हमारा जो है व्हील होता है कंप्लीट। इसको साइड में रखते हैं, इसका ब्रेक शू लेते हैं। ये ब्रेक शू में कोई फॉल्ट नहीं था, ब्रेक जो अप डाउन हो रही थी, मैंने बताया था आप लोगों को ब्रेक अप डाउन हो रही, ब्रेक जो अप डाउन हो रही थी वो हो रही थी व्हील बेयरिंग की वजह से। एक साइड की बेयरिंग टूटी हुई थी, इस वजह से ब्रेक जो है नीचे ऊपर कर रही थी चलने पे। तो चलने पे नीचे ऊपर कर रही है ब्रेक, तो एक चीज़ का ध्यान रखना, कभी कभी बेयरिंग का भी फॉल्ट होता है, हमेशा ब्रेक शू का ही फॉल्ट नहीं होता है। चलो अब जो है इसका व्हील करते हैं फिटिंग, और जो इसकी चैन है, चैन वगैरह टाइट करके इसे कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट करने के बाद बाइक को चला के चेक करते हैं, मिलते हैं आप लोगों से। तभी हमारी बाइक हो चुकी है कंप्लीट, इस साइड में फिटिंग हो गई है और इसकी चैन भी हमने टाइट कर दी है, चैन कवर लगा दिया। कोई साउंड ऐसे नहीं आ रहा है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रही। ये बेयरिंग पड़ी है पुराने वाली। और अब जो है बाइक को चला के सीधा मिलते हैं आप लोगों से। अब मैं जो है बाइक को चला के देख चुका हूँ, अच्छी रोड पे भी चलाया और गड्ढे वाली रोड पे भी चलाया, बिल्कुल फर्स्ट क्लास बाइक चल रही है। पीछे से ना चैन साइड से और ना व्हील साइड से, ब्रेक साइड से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। और जो ब्रेक थी अप डाउन कर रही थी वो भी एक जगह पे ब्रेक लग रही है, फोल्ड नहीं है पीछे से कोई भी। अब तो बाइक को मैंने चला के देखा, बाइक बिल्कुल कंप्लीट है, कोई भी आवाज़ नहीं आ रही चलाने पे। मैंने गड्ढे में भी बाइक को चलाया और अच्छी रोड में भी चलाया, दोनों रोड में चला के देख लिया, बाइक में आवाज़ है ही नहीं चैन से लेके। जो कस्टमर का कहना था कि चाहे गड्ढे में चलाओ या ख़राब रोड में चलाओ या अच्छी रोड में चलाओ, कंटिन्यू आवाज़ आ रही थी। तो उस वजह से मैंने क्या किया, इसका चैन कवर खोला, पहले चैन देखा, चैन में कहीं पे भी कोई फॉल्ट नहीं था। अब मेरे दिमाग में ये नहीं कि चैन में कोई फॉल्ट है नहीं, तो आखिर आवाज़ आ कहाँ से रही है। जब कस्टमर ने बताया कि जब इसकी मैं ब्रेक दबाता हूँ, ब्रेक, तो ब्रेक अप डाउन हो रही है, मतलब ऊपर और नीचे ब्रेक हो रही है चलाने के टाइम पे।
तभी मैं समझ गया पीछे के व्हील से प्रॉब्लम है। फटाफट से हमने व्हील खोला और देखा तो बेयरिंग इसकी टूटी हुई थी। बेयरिंग फिटिंग कैसे करना है, बेयरिंग कितने नंबर की लगाना है, आप लोगों को वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। और ये जो फोल्ड है ना भाई, ये फोल्ड मैं चेक भी कर रहा था, मतलब व्हील घुमा के चेक कर रहा था, व्हील घुमा के चेक कर रहा था, कोई भी साउंड नहीं था इसका। व्हील में प्ले चेक किया, व्हील में जो प्ले चेक करते हैं ना बेयरिंग का, वो बेयरिंग का प्ले भी चेक किया, उसमें भी कोई फॉल्ट नहीं, मतलब मालूम ही नहीं पड़ रहा था फोल्ड है कहाँ पे। आखिरी में हमको पता चला जब कस्टमर ने बताया कि ब्रेक दबाने पे अप डाउन हो रही, जब समझ में आया जाके कि प्रॉब्लम व्हील से है। बाकी हमने सही कर दिया। वीडियो करते हैं, वीडियो कैसी रही आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर देना। तो चलो ये वीडियो करते हैं एंड। ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना, और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।